जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब लोग खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आपको सदा हंसता मुस्कुराता रखे, शाद रखे और आबाद रखे। तो वीवर्स, आज हम बनाने लगे हैं आम का अचार। तो उसके लिए हमने ये कच्चे आम ले लिए हैं, इनको काट के धो के साफ़ करके अच्छी तरह मैंने इनको सुखा लिया है। मैंने दोपहर का इनको पंखे के नीचे डाला हुआ था और अच्छी तरह ये सूख गए हैं। ये देखें, इनकी ये जो कतलियाँ हैं, यहाँ पे पानी का कोई छींटा ना या ज़रा भी ये गीले ना, अच्छी तरह सूख जाए तो फिर आपका अचार चाहे आप 2 साल रख लें, अचार ख़राब नहीं होगा। उसके बाद हमने ले ली हैं ये कुटी हुई सुरख मिर्चें, हम यही इस्तेमाल करेंगे, पिसी हुई नहीं डालेंगे। ये हमने ले ली है हल्दी पिसी हुई और एक प्याली हमने ले लिया नमक की। उसके बाद हमने ये देखें मसाले लिए हैं, साबुत मसाले। इसमें सौंफ ले लिए हमने 4 चम्मच, सफ़ेद ज़ीरा लिया हमने 2 चम्मच, 4 चम्मच हमने लिया है सूखा धनिया और 4 चम्मच हमने ये लिए हैं मेथे में। एक तो मेथी दाना होता है ना, वो बारीक सा होता है, ये मेथा दाना है, यानी मेथे हैं इसको कहते। ये अचार में डालते हैं। ये कलवंजी हमने ले ली है और अजवाइन 1 चम्मच ले लिया। कुछ हमने ले ली हैं ये काली मिर्चें 2 हमने बादियान के फूल ले लिए। इससे बहुत प्यारी अचार की खुशबू आती है। ये तेज़पात से भी, और ये दालचीनी के 2 टुकड़े ले लिए हैं। तो चलें वीवर्स, हम बनाना स्टार्ट करते हैं अचार। ले लिया, इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। ये जो मसाले हैं, चाहे तो आप इनको दरदरा करके भी डाल सकते हैं, साबुत भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं साबुत ही डालूँगी क्योंकि हम साबुत ही पसंद करते हैं। अब हमने ये देखे एक बाउल के अंदर तेल डाल लिया है। सबसे बहुत ही बेहतरीन तरीका है ये अचार डालने का। आप इस तरीके से अचार डालें, आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। ये हमने 3 चम्मच इसके अंदर हल्दी के ऐड कर लिए हैं। अब हम इसके अंदर नमक 1/2 प्याली ऐड कर लेंगे, ठीक है। 1/2 ही हम ये कुटी हुई मिर्च ऐड करेंगे, 1/2 प्याली, ठीक है। उसके बाद हम ये मसाले जो हमारे पास हैं, फ़िलहाल हम आधे आधे यूज़ करेंगे, सारे नहीं डालें। ये हमने कलवंजी डाल दी है, ये सौंफ डाल दी है, 2 चम्मच हमने सौंफ के डाल दिए हैं, 2 चम्मच हमने मेथा दाना इसके डाले हैं, 1 चम्मच हमने अजवाइन का डाल दिया है। ये थोड़ी सी काली मिर्चें डाल दी हैं। ये देखें, हमने धनिया डाल दिया है 2 चम्मच, ठीक है। ये जो बादियान के फूल हैं और ये जो है दालचीनी और तेज़पात, ये हम एंड में डालेंगे। और ये 1 चम्मच ही हमने ज़ीरे का डाल दिया। इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। बस तेल के अंदर हमने सरसों का तेल लिया है। आप कोल्हू से लेके सरसों का खालिश तेल मिलेगा। और ये देखिए, सारे मसाले हमने तेल के अंदर मिक्स कर लिए। अब हम इसके अंदर ये कटे हुए आम, इनको अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। गुठलियाँ आपने लैदा कर देनी, वो हमने कर ली हैं। ये देखें, अब हम इसके अंदर थोड़े थोड़े करके ये आमों की जो कतलियाँ हमने बनाई हैं, काटी हैं, ये डालेंगे। वीवर्स, हमने आमों की कतलियाँ इसके अंदर डाली हैं। तो सारा मसाला अच्छी तरह से इनको हिला के इनको लगाना है। सारी कोई भी कतली मसाले के बगैर ना रहे, सबको लग जाए, ऐसे आपने हिलाना है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए, हमने इसको लगा लिया सारी कतलियों को मसाला। अब हम इस दूसरे बाउल के अंदर इनको डालते जाएंगे। ये डालने के बाद हमने इसको 3 से 4 दिन रखना है और डेली इसको 2 से 3 दफ़ा हमने सारे अचार को हिलाना है। जब हमारा अचार तैयार हो जाएगा 3-4 दिन के बाद, ज़्यादा से ज़्यादा 5 दिन के बाद ये खाने के काबिल हो जाएगा, तो फिर हम इसको किसी मर्तबान में या जार में डाल के महफूज कर लेंगे। चाहे पूरा साल रखें, चाहे आप 2 साल रखें, तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। दिया, अब हम इसमें ये तेज़पात और ये बादियान के फूल डाल देंगे और ये दालचीनी के पीस। अब इस अचार को ना हमने डेली 2 से 3 दफ़ा हिलाना है, यूँ करके ऐसे, सुबह दोपहर और शाम 3 टाइम हिलाना है।
और 3-4 दिन के बाद इसमें फिर हम और ऑयल डाल देंगे, ऊपर तक सरसों का तेल डाल देंगे। और फिर चाहे आप इसको 1-2 साल रखिए, अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ऐसे ही आपका अचार सरसब्ज़ रहेगा। लेकिन मैं तो सिरका नहीं यूज़ करती अचार में। लहसुन भी अब छील के काफ़ी सारा लहसुन हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसको 4 से 5 दिन हमें रखना है और अच्छे तरीके से हिलाते रहना है। दिन में 2 दफ़ा या 3 दफ़ा हिलाना है। अब 4 से 5 दिन के बाद हमारा अचार खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। जैसे मर्ज़ी इस अचार को रखें, साल रखें, बल्कि 2 साल में भी ये अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ऐसे का ऐसे ही रहेगा। अगर आपको भी हमारा अचार पसंद आया हो तो आप लाइक करें, कमेंट करें और बताएं कि कैसा लगी है हमारी वीडियो, और शेयर भी किया करें ताकि नए लोगों को भी हमारी वीडियो मिलती रहे और वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने घरों में शाद रखे, आबाद रखें, हंसते मुस्कुराते रहें, दुआओं में याद रखें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।